क्या करेगा वो सतगुरु? जब सतगुरु का ध्यान किया जाएगा बार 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 बार, आत्मा के जन्म मरण के रोग को काटेगा। रोग लगा हुआ आत्मा को, शरीरों को धारण करती करती जा रही है, ये बहुत दुखी है, ये पीड़ा में है। ये साहिब कह रहे हैं जामन मरण दो अजब रोग हैं, तृष्णा बढ़ती खांसी, इच्छा फिर तृष्णा फिर इच्छा फिर तृष्णा, इसी के कारण जन्म मरण हो रहा आत्मा का। बीमारी है ये जो आत्मा को लगी हुई है। अंतमता सोगता, शरीर छोड़ते समय जैसी मति होगी वैसी गति हो जाएगी इसकी। कह रहे साहिब आवागमन की डोर लगी है, यम गेर रागल फांसी, इस आत्मा के ही तो आवागमन का कार्य, तो आत्मा इसी में तो फंसी है। यम गेर रागल फांसी, गले की फांसी बन गई इसकी, यम ने फेंक रखी इसके ऊपर आत्मा पे। क्या है? कर्म की फांसी फेंक रखी है, कर्म की डोर लगा रखी है आत्मा को। कर्मानुसार है अर्जुन, आत्मा भिन्न भिन्न तनों को धारण करती चली जाती है।